ये एक सच्ची घटना है। 26 फरवरी 2002 का समय था। अयोध्या से साबरमती जाने वाली ट्रेन चल चुकी थी। इस ट्रेन में वो लोग गुजरात जा रहे थे जो अयोध्या के राम जन्मभूमि के महायज्ञ में आए थे। जैसे ही ट्रेन गुजरात के गोधरा में पहुंचती है, वहाँ किसी व्यक्ति ने अचानक से ट्रेन की चेन खींच दिया। ट्रेन के बाहर 2000 लोग ट्रेन के रुकने का इंतजार कर रहे थे। जैसे ही ट्रेन रुकती है, वो लोग ट्रेन पे अटैक कर देते हैं और ट्रेन में आग लगा देते हैं। जिन 2000 लोगों ने हमला किया था वो सारे मुस्लिम थे और ट्रेन में बैठे हुए लोग हिंदू थे। इसीलिए ये घटना एक दंगे में तब्दील हो गया। गुजरात का ये दंगा लोगों के कंट्रोल से बाहर हो गया था और कुछ दिन में ही 1000 से अधिक लोग